Assalamu alaikum dear students, I hope that you guys are doing good. Welcome to the class. Without any delay, since we have a very short time, we have to cover all of the syllabus in 3 hours. So I'll be starting with the session, and meanwhile you will be joining, and I'm recording this session as well, if you know, so that if somebody cannot join because of any reason, so I can provide him or her with the recording as well. So this is going to be basically a 3 hours non-stop class. We will be doing it, you know, with 5 shifts of, you can say that 5 sessions of 40 minutes. All right. So let me first give you that how we are going to do this session. So in the first session, we will discuss the paper pattern and the time distribution, how you should be doing your paper in the examination. And then we'll talk about the paper presentation as well. So this is how, these are the things that we have to discuss in the first session. And then in the second session, we'll be doing the comprehension and poetry and novel. That is basically question number 2 and 3 of your paper. And in the third session of 40 minutes, we'll have a quick revision of the grammar. Okay, that will be a grammar-based session, and we'll do some of the MCQs as well. And the fourth session would be, you can say that the most important one, because in this fourth session, we'll be basically doing 3 important questions, question number 4, essay writing, question number 5, which is again grammar based, you know, in 3 parts, idioms and narration and, you know, that correction. And question number 6, we'll be also doing that in this fourth session. And the fifth session will be about the transitional devices, and you know, we'll talk about narration again, because these two are the topics that are, you can say that, somehow new, that were not present in the previous paper patterns. So this is the layout that I have developed, okay, and we will be following this layout. And meanwhile, I'll be sharing the notes and the handouts for your extensive study that you have to do after taking this session, because you still have 3 to 4 days for the paper, and some of you will be having another paper maybe tomorrow about any other subject, and then after that you will be having again 2 to 3 days for the revision and each and everything. So for that, the notes that I will provide, they will be more than enough for your preparation and all these things. Okay, so this is basically the paper pattern, or you can say that the distribution of the paper. First of all, you have 20 MCQs in the paper, and all of these MCQs are basically grammar based and literary terms based. Okay, so nothing will be from the book. By this I means that ke jo aapke, you know, जो आपके chapters हैं, chapter के अंदर जो lessons हैं और उसमें जो कहानी बताई जा रही होती है, उसके अंदर से आपसे कुछ भी MCQs में नहीं पूछा जाएगा. 20 MCQs होंगे, और ये 20 के 20 MCQs ही आपके जो हैं वो they will be grammar based. ठीक है, मतलब इसमें आपसे grammar के different topics जो हैं वो आपसे जो है वो पूछे जाएंगे. ठीक है, अब इसमें वो चीज नहीं होगी कि जो है वो आपसे चैप्टर है और चैप्टर के अंदर से कुछ क्वेश्चंस बने हुए हैं और वो आपसे पूछे जा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा. सो दिस इज अगेन गोइंग टू बी ऑल टुगेदर ग्रामर बेस्ड पेपर. जो आपका क्वेश्चन नंबर 1 है, दैट इज गोइंग टू बी ऑल टुगेदर ग्रामर बेस्ड. ठीक है, देन वी हैव द सेकंड क्वेश्चन आपका जो है वो दैट इज कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड, और ये आपका 28 मार्क्स का क्वेश्चन है. ठीक है, और आपके पेपर में अगर देखा जाए तो सबसे जो ज्यादा नंबर्स कैरी करने वाला क्वेश्चन है वो आपका यही कॉम्प्रिहेंशन का है. ठीक है, इसके हवाले से हम डिटेल में बात करेंगे. और उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है, जो कि आपका पोएट्री और नॉवल में से है. 6 नंबर का आपका क्वेश्चन जो है वो पोएट्री में से आएगा, और 6 नंबर का आपका जो क्वेश्चन होगा ये आपका आएगा नॉवल में से. उसके बाद 12 नंबर का आपने ऐसे लिखना है, और उसके बाद ये आपका क्वेश्चन नंबर 5 है, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4, और ये आपका क्वेश्चन नंबर 5 है. ठीक है, इसमें आपको करेक्शन 5 नंबर की, 5 नंबर की आपके डायरेक्ट इनडायरेक्ट, और 5 नंबर के एडियम्स. तो 15 नंबर का आपका ये क्वेश्चन होगा, और 8 नंबर की आपकी रिपोर्ट राइटिंग है. ठीक है, और 8 नंबर के आठ नंबर का क्वेश्चन आपका जो है ये आपसे ट्रांजिशनल डिवाइसेस में से भी पूछा जा सकता है, और टेंसेस में से भी पूछा जा सकता है. ठीक है,
So this is how this is the paper pattern, okay? And this is the distribution of the marks as well. अब इसके अगर हम sources की बात करें कि आपने कहाँ से तैयारी करनी है, तो जो MCQs की preparation है, ये आप करेंगे grammar में से, grammar के जो topics मैं आपको बताऊंगा अभी और आपको revise भी करवाऊंगा, और उसके साथ literary terms. और जो कॉम्प्रीहेंशन है, कॉम्प्रीहेंशन का आपको कॉन्सेप्ट होना चाहिए कि कॉम्प्रीहेंशन किस तरह से की जाती है, उसमें क्या क्या मिस्टेक्स नहीं करनी होती, किस तरह से पैराग्राफ को पढ़ना होता है, किस तरह क्वेश्चंस को रीड करना होता है, किस तरह आंसर्स को लिखना होता है, और उसके बाद फिर आपने टेक्स्ट बुक्स में से प्रैक्टिस करनी है. केपीके की जो टेक्स्ट बुक है वहां से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, और बलोचिस्तान की जो बुक है वहां से भी आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं. उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर 3 है पोएट्री और प्रोज का, इसमें इसमें भी अगेन आपको मेन चीज यह है कि आपको कॉन्सेप्ट बताना चाहिए कि पोएट्री का एनालिसिस किस तरह से किया जाता है, पोएट्री में से किस किस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं, आपको जो स्टैंजा दिया गया होगा उसमें से एग्जामिनर किस किस तरह के क्वेश्चन पूछ सकता है, और आपने उन क्वेश्चन को किस किस तरह से आंसर करना है. उसके बाद जो आपका नॉवल का क्वेश्चन है, नॉवल के क्वेश्चन में भी अगेन आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि किस किस तरह के वो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है. और फिर उसके बाद ये है कि जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो उसके बाद आपकी बेटा प्रैक्टिस है, जो कि आप केपीके की जो टेक्स्ट बुक बोर्ड टेक्स्ट बुक है वहां से भी आप कर सकते हैं, और जो बलोचिस्तान वाली बुक है वहां से भी आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं. ऐसे राइटिंग है, इसका आपको स्ट्रक्चर पता होना चाहिए. ऐसे राइटिंग में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो है वो आउटलाइन बनाना होती है, और आपको स्ट्रक्चर ऐसे का पता हो, आपको कॉन्सेप्ट पता हो कि ऐसे लिखा किस तरह से जाता है, कौन कौन सी मिस्टेक्स हैं जो आपने नहीं करनी होती, और फिर उसके बाद इसकी प्रैक्टिस है. जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आपके लिए क्या होगा वो बेहतर होगा. सो आई विल बी गाइडिंग यू अबाउट ईच एंड एवरी क्वेश्चन, आई विल बी शोइंग यू सम मटेरियल, और आपको मैं एग्जाम्पल पेपर जो है वो भी आपके सामने रखूंगा, और उसका भी हम लोग मिलकर एनालिसिस करेंगे. उसके बाद हम करेक्शन की तरफ आते हैं. 5 नंबर की करेक्शन है, इसमें आपको एक पैसेज दिया गया होगा और उसमें से 5 मिस्टेक्स होंगी, कहीं पे एडजेक्टिव गलत लगाया हुआ होगा, कहीं पे आर्टिकल ए एन इस तरह की गलती होगी, एडवर्ब नहीं ठीक तरह से बना हुआ होगा, वर्ब की गलती होगी, 5 उसमें मिस्टेक्स होंगी, आपने उन 5 मिस्टेक्स को हाईलाइट करना होगा. तो इसको भी हम डिस्कस करेंगे. फिर उसके बाद नरेशन जो है, जिसको डायरेक्ट इनडायरेक्ट बोलते हैं, पहले ये सेंटेंसेस की फॉर्म में होती थी कि एक सेंटेंस दिया हुआ है, आपने उसको सिंपल कन्वर्ट करना है. आप जो नरेशन है, दिस इज बेसिकली कॉम्प्लेक्स नरेशन, ठीक है, पैराग्राफ की फॉर्म में आती है, तो इसको भी हम डिटेल से डिस्कस करेंगे. और उसके बाद ईडियम्स, ईडियम्स जो हैं, मतलब देर आर 3000+ ईडियम्स इन इंग्लिश लैंग्वेज, तो सारे तो पॉसिबल ही नहीं होता किसी भी इंसान के लिए सारे किसी भी लैंग्वेज के सारे ईडियम्स को समझ लेना. तो हम जो पास पेपर्स हैं, क्योंकि आपका जो फर्स्ट एनुअल का एग्जामिनेशन था उसमें भी 7 ईडियम्स थे, जिसमें से 4 ईडियम्स थे वो पास पेपर्स में से आए हुए थे. तो पास पेपर के जो ईडियम्स हैं वो हम डिटेल के साथ करेंगे. कुरेक्शन का पोर्शन, नरेशन का पोर्शन और ईडियम्स का पोर्शन जो है, ये हम पास पेपर्स जो हैं 2014 से लेके 2019 तक के जो पास पेपर्स हैं वो मेरे पास सॉल्व मौजूद हैं, तो उनको हम लोग डिस्कस करेंगे. और उसके बाद रिपोर्ट राइटिंग है, रिपोर्ट राइटिंग का भी आपको बेटा स्ट्रक्चर बताना चाहिए कि रिपोर्ट लिखी किस तरह से जाती है, और फिर उसके बाद आपने इसकी प्रैक्टिस करनी है. ट्रांजिशनल डिवाइसेस और जो टेंसेस हैं, इसका भी सेम यही चीज है कि आपको स्ट्रक्चर पता हो और आपको ग्रामर का कॉन्सेप्ट अगर पता है तो उसके बाद आप इसकी जितनी प्रैक्टिस कर लेंगे. सो बेसिकली अगर मैं आपको बताऊं कि प्रेपरेशन का जो सिंपल सा फार्मूला है वो ये है कि आपको हर क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि इस क्वेश्चन में क्या चीजें हैं और उनको किस तरह से करना है, और फिर उसके बाद आपने उसकी प्रैक्टिस करनी है. जितनी ज्यादा आप उसकी प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा आप अच्छे तरीके से अपने पेपर को आप अटेम्प्ट भी कर सकेंगे, और फिर उसके बाद आप उसके उसमें आपके जो डिजायर्ड मार्क्स होंगे वो भी आप ले सकेंगे. बहुत सारे बच्चों के साथ प्रॉब्लम यही होता है कि वो पढ़ते तो हैं लेकिन वो उसकी उस तरह से प्रैक्टिस नहीं करते जिस तरह से उनको प्रैक्टिस करनी चाहिए. तो अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे और जिस तरह से मैं आपको बताऊंगा, अगर आप उस तरह से थोड़ी सी भी प्रैक्टिस कर लेंगे क्वेश्चन टू क्वेश्चन, तो इंशाल्लाह आपको प्रॉब्लम नहीं होगी. अब टाइम डिस्ट्रीब्यूशन का जानना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि वो बच्चे जिन्होंने पहले पेपर दिया है और उनके 70, 75 इवन ऐसे भी बच्चे इस वक्त भी क्लास में जो बच्चे अटेंड कर रहे हैं, आप में से भी बहुत सारे बच्चे हैं जिनके 80+ हैं, ठीक है, लेकिन वो फिर भी आप इम्प्रूवमेंट दे रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप 90+ तक पहुँचें. तो उस सूरत में जो बच्चे 90+ स्कोर करना चाहते हैं उनके लिए ज़रूरी है कि उनको पेपर की टाइम डिस्ट्रीब्यूशन का बताओ कि हमने किस क्वेश्चन पे कितना टाइम लगाना है, क्योंकि आप बच्चे होते हैं जो जिनकी इंग्लिश बहुत अच्छी होती है और जब वो लिखने बैठते हैं तो उनका दिल करता है कि बस वो लिखते जाएं
और पहले 3-4 क्वेश्चन वो बहुत अच्छे तरीके से कर लेते हैं, और लास्ट में उनके पास टाइम ही नहीं बचता, जिसकी वजह से वो अपने ओवरऑल फिर उनके पेपर में स्कोर जो है वो अच्छे नहीं आते। शुरू वाले क्वेश्चन में वो जरूरत से ज्यादा लिख देते हैं, और जो लास्ट वाले क्वेश्चन होते हैं उसमें वो उनके पास इतना टाइम ही नहीं बचता कि वो उस क्वेश्चन के साथ जस्टिफिकेशन कर सकें। तो टाइम डिस्ट्रीब्यूशन का समझना बहुत जरूरी है। अब पेपर पैटर्न जिस तरह से मैंने आपको बताया, तो उसी हिसाब से आपने इसके टाइम को मैनेज करना है। 3 घंटे आपके पास टाइम है, अब उस 3 घंटे में से आपके पास 20 MCQs हैं, ठीक है, जो कि आपको जो टाइम वहां पे दिया गया है एमसीक्यूज के लिए वो है 25 मिनट्स, ठीक है। अब इसमें जो 5 मिनट्स हैं 25 मिनट्स में से, वो बेटा 5 मिनट्स हैं पेपर रीडिंग के, कि आपको आपके सामने जो पेपर आया है उसको आप एक दफा शुरू से लेके आखिर तक आप उसको पढ़ें सारे एमसीक्यूज को। कुछ उसमें इजी एमसीक्यूज होंगे, कुछ उसमें प्रॉब्लमेटिक होंगे, लेकिन आपने उसको फौरन से जल्दबाजी में आपने उसको अटेम्प्ट नहीं करना, ठीक है। आपने क्या करना है कि पहले आपने उस सारे पेपर को आपने पढ़ना है, और फिर उसके बाद 5 मिनट आपके पास रीडिंग के लिए हैं और 20 मिनट्स हैं 1 मिनट पर एमसीक्यूज उसको अटेम्प्ट करने के लिए, यानी कि जो आपके पास ओएमआर शीट होगी उसके ऊपर आपने सर्कल बनाना होगा। तो 1 मिनट इज फॉर दैट एंड 5 मिनट्स आर फॉर रीडिंग। अब अगर आप इस तरह से करते हैं कि आप एक एमसीक्यूज पे फंस गए और उसी पे ही आप बैठे रहे बैठे रहे बैठे रहे, आपने उस पे 7 मिनट 8 मिनट लगा दिए एक एमसीक्यूज पे, और फिर उसके बाद आपके पास बाकी एमसीक्यूज के साथ इंसाफ करने का टाइम ही ना बना, और फिर उसके बाद आपने जल्दी जल्दी में जल्दबाजी में आपने एमसीक्यूज किए, तो फिर उसमें क्या होता है, फिर आप आते हैं कि सर वो जल्दी जल्दी में मुझसे एक एमसीक्यू गलत हो गया, सर वो मैं मुझे पता था कि इसका जवाब दुरुस्त जवाब ये है, लेकिन बस वो मुझे उस टाइम पे समझ ही नहीं आई और मैंने गलत निशान लगा दिया। उसकी वजह ये होती है कि आप वहाँ पे टाइम को मैनेज नहीं करते, आपको पता नहीं होता कि आपके पास जो टाइम है उसको आपने किस तरह से मैनेज करना है। सो मैक्सिमम 5 मिनट्स फॉर रीडिंग एंड देन 20 मिनट्स एंड 20 MCQs वन मिनट पर एमसीक्यू, इस तरह से आपने इस टाइम को यूज करना है। फिर उसके बाद आपके पास कॉम्प्रीहेंशन का जो क्वेश्चन है उसमें आप ये 28 नंबर का क्वेश्चन है जिसमें आपने 8 नंबर की समरी लिखनी है, और फिर उसके बाद आपके पास आपने 5 शॉर्ट क्वेश्चन करने हैं, हर शॉर्ट क्वेश्चन के 4 नंबर हैं, ठीक है, तो ये 20 नंबर ये और 8 28 इस तरह से बनते हैं। अब आपके पास इस क्वेश्चन को करने के लिए 40 मिनट्स हैं, ठीक है, 40 मिनट से ज्यादा आप इस क्वेश्चन को टाइम नहीं दे सकते, जिसमें से आपने 15 मिनट के अंदर लिखनी है समरी, ठीक है, ये जो 8 नंबर का क्वेश्चन है दैट यू हैव टू डू इन 15 मिनट्स, और फिर उसके बाद ये जो 5 क्वेश्चंस हैं इसके लिए आपके पास 25 मिनट हैं, 5 मिनट में आपने एक क्वेश्चन करने हैं, 5 5 25, तो 25 मिनट में आप करेंगे शॉर्ट क्वेश्चंस और 15 मिनट में आप लिखेंगे समरी। तो आपके पास इसके लिए कितना टाइम है, इसके लिए आपके पास है 40 मिनट का टोटल टाइम है इस क्वेश्चन को करने के लिए। उसके बाद आपके पास क्वेश्चन नंबर 3 है जिसमें से पोइट्री का पोर्शन है, 6 नंबर का क्वेश्चन, और फिर उसके बाद प्ले, फर्स्ट ईयर में प्ले होता है और सेकेंड ईयर में नॉवेल होता है, 12 नंबर का आपका ये क्वेश्चन है, इसके लिए आपके पास 25 मिनट हैं। फर्स्ट 12 मिनट्स में आप पोएट्री का पोर्शन करें 6 नंबर का, और जो नेक्स्ट 12 मिनट्स हैं इसमें आप जो है वो प्ले का या नॉवल का जो क्वेश्चन होगा उसको आप 12 मिनट में करें, ठीक है, तो 25 मिनट के अंदर आपने क्वेश्चन नंबर 3 को करना है। फिर उसके बाद आपके पास 12 नंबर का आपने ऐसे लिखना है, तो उसके उसके लिए आप आधे घंटे से ज़्यादा टाइम ऐसे को ना दें, आधे घंटे के अंदर लिखें जितना भी आप लिख सकते हैं, अपने ऐसे को आधे घंटे में प्लान करें। उसके बाद आपके पास ग्रामर है, ग्रामर में 3 क्वेश्चन है करेक्शन का, ठीक है, इसको 7 मिनट में करें, 5 आपने मिस्टेक्स ढूंढनी है और उनको रीराइट करना है, तो इसके लिए 7 मिनट से ज़्यादा टाइम मत लगाएं। ईडियम्स हैं, 5 ईडियम्स को सेंटेंसेस में यूज़ करना है, 7 मिनट से ज़्यादा टाइम मत लगाएं। नरेशन है, नरेशन को आप 6 मिनट में करें, ठीक है, तो ये आपके पास तकरीबन जो है वो ये सॉरी यहाँ पे 30 मैंने लिख दिया, ये आपके पास यहाँ पे 20 मिनट्स बनते हैं। 20 मिनट में आपने ये 15 नंबर का क्वेश्चन करना है, ठीक है, उसके बाद 20 मिनट में आपने रिपोर्ट लिखनी है, और 5 नंबर का आपका ट्रांजिशनल डिवाइसेस का क्वेश्चन होगा, इसको आप चलें 10 मिनट में आप कर लें। तो इस पैटर्न को फॉलो करेंगे ना तो आपके पास एटलीस्ट 10 मिनट्स जो है वो रिविजन के लिए बच जाएंगे। अब इसमें आप अपने मिस्टेक्स, इसमें आप पेपर को दोबारा से रीरीड कर सकते हैं। अगर आपको ये जो 10 मिनट्स हैं ये बेसिकली ऊपर नीचे आप किसी भी जगह पे यूज़ कर सकते हैं, हो सकता है आपको ऐसे राइटिंग में 30 से ज़्यादा 40 मिनट्स चाहिए हों, या रिपोर्ट राइटिंग के लिए आपको 20 से की बजाय 25 मिनट्स चाहिए हों, या ग्रामर में आपको ज़्यादा टाइम चाहिए हो। तो अगर आप बाकी जो क्वेश्चंस हैं उसमें आप टाइम को मैनेज करेंगे तो फिर आपके पास इतना टाइम बच जाएगा कि जहाँ पे आपको ज़रूरत पड़ेगी आप इन 10 मिनट्स को, या आपके पास रिजर्व टाइम है इसको आप यूज़ कर सकते हैं।
अदरवाइज अगर आप टाइम को मैनेज नहीं करेंगे तो फिर यही होगा कि आप पूरे पेपर में भागते रहेंगे, आपको अंदाजा नहीं होगा कि आपने किस तरह से पेपर को अटेम्प्ट करना था। और फिर अल्टीमेटली यही होता है कि आपका जो डिजायर्ड स्कोर होता है, जो आप पेपर में एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, वो आपको नहीं मिल पाता। ठीक है, तो ये चीज़ें जो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती हैं। उसके बाद हम पेपर प्रेजेंटेशन को सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं, ताकि आपकी जो कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं वो अभी से स्टार्ट से ही क्लियर हो जाएं, और उसके बाद फिर हम लोग जो है वो जो क्वेश्चन टू क्वेश्चन जो लर्निंग है उसकी तरफ हम मूव कर जाएंगे। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जब आपको पेपर मिलता है, हाथ में आपके पेपर आता है, तो आपने क्या करना होता है। फिर उसके बाद पेपर से पहले की कुछ चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें मैं आपको समझा दूंगा। सबसे पहले तो ये है कि जैसे ही आपके हाथ में पेपर आता है, आप चूंकि आप सेकेंड टाइम दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली आपने काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं उनके हवाले से सोच रखा होगा, काफ़ी सारी चीज़ों के हवाले से आपने सोच रखा होगा कि मैं इस तरह से जो है वो पेपर करूंगा, या इस तरह से पेपर करूंगी। देखें, हर इंसान की अपनी एक्सपेक्टेशंस होती हैं ना, तो आपने इस पेपर से बहुत कुछ एक्सपेक्ट कर रखा होगा। बहुत सारे बच्चे हैं जो मेडिकल के स्टूडेंट्स होंगे, एमबीबीएस उनका एम होगा, एमबीबीएस में एडमिशन लेना, या और उनके काफ़ी सारे एम्स होंगे। तो अब वो उस चीज़ को लेके ना, जब आप बहुत ज़्यादा वो होते हैं कि बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होते हैं अपने करियर को लेके, तो फिर आपके अंदर एक ना एलिमेंट ऑफ जो फियर है ना, वो आपके अंदर आ जाता है कि मैं पता नहीं मुझसे इम्प्रूव होगा या नहीं, पता नहीं मैं इम्प्रूव कर सकूंगी या नहीं कर सकूंगी। तो सबसे पहले तो आपने ना पॉजिटिव रहना है। ठीक है, पॉजिटिव अगर आप रहेंगे तो ही आपके अंदर वो एनर्जी और वो जो एक होता है ना विल टू डू, कि यस आई कैन डू इट, वो आपके अंदर तब ही आएगी अगर आप शुरू में पॉजिटिव होंगे। और अगर आपने वहां पे पैनिक कर दिया, ठीक है, क्योंकि देखिए कोई भी चीज़ है ना, आप जब दूसरी दफा कर रहे होते हैं ना, तो आपके अंदर एक वो चीज़ आ जाती है कि वाई आई हैड टू डू इट अगेन। ठीक है, कि मुझे दूसरी दफा क्यों अपियर होना पड़ा, तो क्या पता नहीं मैं कर भी सकूंगा या नहीं कर सकूंगा। और फिर जो सेकेंड एनुअल एग्जामिनेशन है, इसको लेकर हमारे इस मुआशरे के अंदर एक थोड़ा सा एक वो नेगेटिविटी भी पाई जाती है कि जी सेकेंड एनुअल में नंबर नहीं बढ़ते, तो ये आप देखें ना, ये इस तरह की बातें तो लोग फैलाते रहते हैं। तो आपने वहां पे पेपर के अंदर बैठे हुए किसी भी किस्म का पैनिक आपने नहीं देना। और उसके बाद आपने जो अपनी डिटेल्स हैं आंसर शीट के अंदर, उनको आपने बहुत केयरफुली वहां पे फिल करना है, वहां पे उसमें आपने मिस्टेक नहीं करनी। रोल नंबर लिखना है या बाकी जो भी चीज़ें होती हैं, फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, उसमें आपने किसी भी किस्म की कोई मिस्टेक नहीं करनी। फिर उसके बाद जैसे ही आपको पेपर आता है, आपके हाथ में आता है, तो आपने क्या करना है, पेपर को पढ़ने से पहले यू हैव टू क्लोज योर आइज फॉर 30 सेकेंड्स टू 1 मिनट। ठीक है, मतलब ये चीज़ ये मैंने हमेशा अपने पेपर्स में की है, हमेशा। ये वो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ जो मैंने खुद की हैं और मेरी अपनी एक्सपीरियंस हैं। ठीक है, पेपर को पढ़ने से पहले यू हैव टू क्लोज योर आइज फॉर एटलीस्ट 30 सेकेंड्स टू 1 मिनट, एंड विद इन दैट 1 मिनट और 30 सेकेंड्स यू हैव टू टेल योर सेल्फ दैट यू कैन डू इट। अपने आप से आपने अपने आप को ना रिकनेक्ट करना है, जिस तरह आप अपने अपने मोबाइल फोन को या अपने गैजेट को पावर सप्लाई के साथ रिकनेक्ट करते हैं, या उसको किसी डेटा के साथ आप कनेक्ट करते हैं, इसी तरह से आपने अपने आप को अपने सेल्फ के साथ, यू हैव टू कनेक्ट योर सेल्फ विद योर सेल्फ। ठीक है, अपने आप को अपने आप के साथ कनेक्ट करना है। उसके बाद यू हैव टू रीड द क्वेश्चन पेपर, ठीक है, वेदर इट इज सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव। और उसके बाद अगर ऑब्जेक्टिव है तो उसमें आपने एक लेआउट में ही करना होता है, सब्जेक्टिव है तो उसमें फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू डिसाइड कि कौन सा क्वेश्चन आप पहले करेंगे। ठीक है, आप लेआउट में चलना चाहते हैं, पहले आप क्वेश्चन नंबर 2, 3, 4, 5 इस तरह से करना चाहते हैं, या पहले आप किसी क्वेश्चन, मतलब दैट इज टोटली अप टू यू कि आप सब्जेक्टिव में किस क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो ये आपको पहले से पता होना चाहिए कि आप कौन से क्वेश्चन को पहले करेंगे, वहां पे पेपर को पढ़ने से भी आपको अंदाजा हो जाएगा। और उसके बाद जो है वो आप उस क्वेश्चन के हवाले से एटलीस्ट हर क्वेश्चन में एक एक मिनट का, दो दो मिनट का मार्जिन आपने प्लानिंग के लिए जरूर रखना है। मतलब आपने ऐसे लिखना है या रिपोर्ट लिखनी है, तो उसको वहां पे बैठ के एक दो मिनट सोचना जरूर है, उसको प्लान जरूर करना है। ये नहीं कि बस आपने लिखना शुरू कर देना है और फिर उसके बाद जो जो जेहन में आता जाएगा उसको लिखते जाएंगे। एटलीस्ट एक एक मिनट तो आपने हर क्वेश्चन को लाजमी लाजमी प्लानिंग के लिए देना है, और उसके बाद फिर आपने जो है वो अपने पेपर को करना है। अच्छा, अब उसके बाद आगे हम लोग चलते हैं, तो कौन सी चीज़ें हैं जो आपने पेपर जब आप सॉल्व कर रहे होते हैं, मतलब ये तो है ना कि जब आप
जब आपको पेपर मिलता है तो आपने क्या करना है, फिर उसके बाद व्हेन यू आर सॉल्विंग द पेपर, जब आप क्वेश्चन को लिख रहे हैं तो उसमें आपने बी स्पेसिफिक स्पेसिफिक टू द इंस्ट्रक्शंस, जो आपको पेपर पेपर के क्वेश्चन में जो इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं आपने उसके उसके अकॉर्डिंग ही लिखना है, क्योंकि फेडरल बोर्ड में ना अब होती है रूब्रिक मार्किंग। अब रूब्रिक मार्किंग क्या है, रूब्रिक मार्किंग ये है कि कोई भी क्वेश्चन है ना 10 नंबर का क्वेश्चन है, तो उसमें उन्होंने उस 10 नंबर को डिवाइड किया हुआ है कि अगर 4 नंबर इस चीज के हैं, 4 नंबर इस चीज के हैं, या 2 नंबर इस चीज के हैं। तो अब उसमें यह है कि जो उन्होंने आपको इंस्ट्रक्शन दी हुई होंगी ना, वो उन इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग आपका जो क्वेश्चन है वो क्या होगा, वो डिवाइडेड होगा डिफरेंट पार्ट के अंदर। आपने इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए आपने क्वेश्चन का आंसर लिखना है, इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर लेंथी डिटेल्स या बिला वजह का क्वेश्चन को लंबा करने की बजाय आपने क्या करना है, जो आपको इंस्ट्रक्शन दी गई है उसके अकॉर्डिंग ही आपने अपने पेपर को अटेम्प्ट करना है। नीट एंड क्लीन लिखें, अननेसेसरी आंसर जो है वो उनको लिखने की जरूरत नहीं है, और कोई भी क्वेश्चन आपने अनअटेम्प्टेड छोड़ कर नहीं आना, ठीक है। ये नहीं कि अच्छा ये तो मुझे आता नहीं है तो बस मैं इसको बिल्कुल छोड़ दूँ, कोई भी क्वेश्चन आपने वहां पे अनअटेम्प्टेड छोड़ कर नहीं आना, ठीक है। और इजी क्वेश्चन से स्टार्ट करें और डिफिकल्ट क्वेश्चन की तरफ जाएं, ठीक है। प्रॉपर पैराग्राफ्स बनाएं, पेपर को मैसी मत करें, आपके पास चीजें सारी पूरी होनी चाहिए, आपके पास मार्कर्स, फुट्टा, कच्ची पेंसिल, जो भी चीजें आपको पेपर के लिए रिक्वायर्ड होती हैं वो सारा का सारा मटेरियल आपके पास वहां पे मौजूद होना चाहिए, और प्रॉपर पैराग्राफ बना के आपने लिखना है। टाइम को मैनेज करें और हर क्वेश्चन को टाइम वेटेज, जिस तरह से मैंने आपको बताया, हर क्वेश्चन को टाइम वेटेज असाइन करें और उसके अकॉर्डिंग ही आप अपने पेपर को लेके चलें, ठीक है। अब जब आप अपना पेपर सॉल्व कर लेते हैं तो उसके बाद क्या करना होता है, बहुत सारे बच्चे जो हैं वो पेपर सॉल्व करने के बाद वो पेपर पकड़ाते हैं एग्जामिनर को और उनको बाहर निकलने की, बाहर जाने की जल्दी होती है। आपने सबसे पहले तो ये श्योर करना है, इंश्योर करना है इस चीज को कि आपने पेपर जो है उसको अटेम्प्ट कर लिया, ठीक है। पेपर को आपने पेपर का जो जितने भी उसमें क्वेश्चंस थे वो सारे के सारे क्वेश्चंस जो हैं वो आपने अटेम्प्ट कर लिए हैं, इस चीज को आपने लाजमी इंश्योर करना है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने, आपके पास अगर टाइम है तो आपने अपने पेपर को रिवाइज जरूर करना है, स्पेलिंग की उसमें मिस्टेक्स हो सकती हैं उसको आपने करेक्ट करना है, उसमें कोई डिटेल्स मिसिंग हो सकती हैं जो आपने ना लिखी हों तो आपने उन डिटेल्स को आपने उसमें फिल करना है। अच्छा, फिर उसके बाद आपने एग्जामिनेशन हॉल को उस वक्त तक आपने नहीं छोड़ना जब तक आपका टाइम पूरा नहीं हो जाता। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज, बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनको बहुत जल्दी होती है पेपर करने के बाद, उनसे 2 मिनट भी नहीं बैठा जाता, प्लीज बैठ जाइएगा, पूरा टाइम आप पेपर पे बैठे रहिएगा। आपने आधा घंटा पहले कर लिया है, घंटा पहले कर लिया है, पूरा टाइम आपने वहां पे बैठे रहना है, अपने पेपर को पढ़ते रहना है, क्वेश्चन पेपर को देखते रहें, आंसर शीट को देखते रहें, सोचते रहें, जो क्वेश्चन नहीं आता उसको प्लान करते रहें, उसको करते रहें, लेकिन आपने पेपर का टाइम खत्म होने से पहले आपने एग्जामिनेशन हॉल से बाहर नहीं आना, और अपने पेपर को जितना ज्यादा री रीड कर सकते हैं, जितना ज्यादा आप उसको आपके पास टाइम है आप उसको बार बार पढ़ सकते हैं, बार बार पढ़ सकते हैं, तो प्लीज डू दैट। अपने पेपर को लाजमी बार बार पढ़ें, लेकिन करने के बाद फौरन से उसको देखे बगैर जो है वो पकड़ा के आप लोग ना आ जाएं, ठीक है। अच्छा, कुछ जनरल टिप्स मैं आपको दे देता हूँ। आपने सबसे पहले तो यह कि जिस दिन आपका पेपर है उस दिन आपने कोई हैवी ब्रेकफास्ट, या सेकेंड टाइम आपके पेपर्स हो रहे हैं तो आपने हैवी लंच वगैरह करके नहीं जाना, ठीक है। ये ना हो कि आप बहुत हैवी कुछ खा के चले जाएं, निहारी खा के चले जाएं, पाए खा के चले जाएं, या कुछ बहुत ही हैवी किस्म की चीज, या कोई आप बाजार से ये जो रेडियो वाली, या इस तरह से आपने ढाबों से इस तरह से आपने कुछ चाट लेके खा ली या कुछ इस तरह से कर लिया और आपका स्टमक डिस्टर्ब हो गया, तो उससे भी आपको पेपर के अंदर एक अजीब किस्म की आपको जो है वो एक यू आर नॉट फीलिंग वेल, तो ऑब्वियसली यू विल नॉट बी एबल टू थिंक वेल, एंड इफ यू विल नॉट बी एबल टू थिंक वेल यू विल नॉट बी एबल टू परफॉर्म वेल, एंड इफ यू विल नॉट बी एबल टू परफॉर्म वेल यू विल नॉट बी एबल टू स्कोर वेल। तो ये बेटा लाइफ के अंदर ना चीजें बड़ी सिंपल सिंपल सी होती हैं, तो आपने क्या करना है, आपने बिल्कुल लाइट सा आपने लंच करना है, लाइट सा आपने खाना खा लेना है, और उसके बाद आपने पेपर के लिए जाना है। अच्छा, और फिर उसके बाद आपने अपने जो पेन्स हैं, जो मार्कर्स वगैरह आपने यूज करने हैं, उनको आपने एग्जाम में जाने से पहले प्रॉपरली उनको चेक करना है कि भाई वो काम कर रहे हैं या नहीं। आप वहां पे गए जाके बैठे, आपने रात को नए पेन नई पेंसिल मंगवाई थी और वो वहां पे काम ही नहीं कर रही, तो आपके लिए ये प्रॉब्लम बन गई ना। और पानी की बॉटल अपने साथ लेके जाएं, वैसे आजकल सर्दियां हैं इतनी ज्यादा जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन फिर भी बेहतर यही है कि आप अपने साथ पानी की बॉटल ले जाएं, ठीक है, ताकि आपको वहां पे आप वहां पे सेल्फ सफिशिएंट हों, आपको इधर उधर भागना ना पड़े, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे एक चीज ये भी होती है कि आप बहुत सारे बच्चे जो है ना वो पेपर स्टार्ट होने से पहले ना बहुत ज्यादा पानी पी लेते हैं, ठीक
ठीक है, और फिर उनको पेपर स्टार्ट हुआ होता है, बीच में उनको उनको जाना पड़ता है, रेस्ट रूम जाना पड़ता है, तो आप अपने अपने आप को फिजिकली मैनेज करके पेपर के लिए जाएं। ये चीजें बेटा बहुत जरूरी होती है और इनका पेपर के अंदर बहुत ज्यादा इम्पैक्ट होता है। अच्छा, पेपर से पहले आपने जो पेपर से पहले वाली रात है वो आपने प्रॉपर स्लीप लेनी है, ठीक है। आपने पेपर से पहले वाली जो रात है उसमें आपने सारी रात नहीं जागते रहना, और अगर आप जैसे आपके पेपर सेकंड टाइम हो रहे हैं तो अगर आप रात को पढ़ते रहे हैं तो सुबह फिर आपने सो जाना है, और पेपर से पहले आपने एटलीस्ट फ्रेश, मतलब आपने प्रॉपर स्लीप ली भी हो, आप बिल्कुल फ्रेश हो के आप एग्जाम के लिए आपने जाना है। कंफर्टेबल ड्रेस पहन के जाएं, ठीक है। और जो गर्ल्स हैं, जो बच्चियां हैं, आपने बेटा कोई हैवी किस्म की ज्वेलरी, हैवी किस्म के ब्रेसलेट्स, हैवी किस्म के नेकलेस या इस तरह से इयर रिंग्स, कुछ भी इस तरह का आप पेपर के दौरान ना पहन के जाएं, जो बार बार जिसकी वजह से आपको डिस्टर्बेंस हो रही हो। मैंने अक्सर देखा है कि बच्चियां जो हैं वो उन्होंने लॉन्ग हेयर रिंग्स पहने हुए होते हैं या उन्होंने ब्रेसलेट इस तरह के पहने हुए होते हैं जो बार बार उनको पेपर में डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, या वो कपड़े इस तरह के पहन के आ जाती हैं जिसका उनसे पेपर के दौरान दुपट्टा नहीं संभाला जा रहा होता तो वो फिर बार बार उनको पेपर में डिस्टर्बेंस हो रही होती है, या वो ऐसे शूज पहन के आ जाती हैं कि जो कंफर्टेबल नहीं होते उनके लिए, पेपर के दौरान चेयर्स पे बैठने के लिए कंफर्टेबल नहीं होते। तो बेटा बिल्कुल सिंपल से कपड़े पहन के जाएं जो इजी से हों, ज्वेलरी आपने अगर आपका दिल कर रहा है तो हल्के हल्के से टॉप्स पहन लें, हल्का सा आप जो है वो अपने आप को ड्रेसअप कर लें, लेकिन बहुत ज्यादा अगर आप अपने आप को हैवी किस्म का आप कपड़े या हैवी किस्म के आप ड्रेसेस पहन के जाएंगे तो वहां पे फिर बेटा आपको पेपर में जो है वो ये चीजें आपको डिस्टर्ब कर रही होंगी। वॉच अपने साथ रखें, और उसको जाते ही जो एग्जाम हॉल के अंदर जो क्लॉक लगा हुआ है उसके साथ अपनी घड़ी को सिंक्रोनाइज कर लें, ठीक है, ताकि जो है वो आपको टाइम के अंदर प्रॉब्लम ना हो। अगर आपके पास रिस्ट वॉच है तो रिस्ट वॉच को आप जो है वो, मैं यूजली ये करता था कि अपनी जो रिस्ट वॉच होती थी उसको जाके सामने वाली जो चेयर होती थी उसके साथ लटका देता था, या उसको किसी ऐसी जगह पे रख देता था कि जहाँ पे मुझे वो नजर आती रहे, या अपने हाथ के ऊपर मैं उसको अपनी कलाई के ऊपर मोड़ लेता था और जब टाइम देखना होता था तो कलाई को उल्टा करके देख लिया। तो आपके पास यू मस्ट बी हैविंग अ वॉच, ठीक है, क्योंकि मोबाइल वहां पे आपको अलाउ नहीं होगा, तो यू शुड हैव अ वॉच एंड दैट शुड बी सिंक्रोनाइज्ड विद द एग्जाम हॉल, ताकि आपको बार बार एग्जामिनर से टाइम ना पूछना पड़े। आपको आप खुद, जैसे मैंने आपको टाइम मैनेजमेंट बताई है, तो आप उसके अकॉर्डिंग ही अपने क्वेश्चन टू क्वेश्चन चीजों को लेके चलते रहें। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट यू हैव टू बिलीव इन योर सेल्फ। पेपर आपका है, आपके अलावा इस पेपर को ना तो कोई पास कर सकता है, ना तो आपके अलावा इसको कोई इम्प्रूव कर सकता है, और ना ही आपके अलावा आपको आपके मकसद में कोई कामयाब कर सकता है। इट्स यू एंड यू ओनली, ठीक है। जो इफ यू विल नॉट बिलीव इन योर सेल्फ, इफ यू आर हैविंग एनी डाउट्स, अपने आप को लेकर किसी डाउट में हैं, अपनी प्रेपरेशन को लेकर किसी भी किस्म के डाउट में हैं, तो उन डाउट्स को क्लियर करें, अपने आप को प्लान करें, अपनी स्टडीज को प्लान करें। और अभी तक भी अगर आप किसी भी किस्म के इसमें थे, मुगालते में थे या कंफ्यूजन में थे कि पता नहीं क्या होगा, पता नहीं मैं पेपर दूंगा या नहीं दूंगा, दूंगी या नहीं दूंगी, तो अपने आप को रिस्टोर करें, अपनी हिम्मत को रिस्टोर करें, अपनी पॉजिटिविटी को रिस्टोर करें, और इंशाल्लाह इंशाल्लाह दुनिया का कोई भी काम ऐसा नहीं है कि जो इंसानों ने ना किया हो, ये सारे के सारे काम इंसानों ने किए हैं, और बेटा आप भी इंसान हैं, तो अपने आप पे जितना ज्यादा आप यकीन रखेंगे उतना ही ज्यादा आपके लिए जो है वो चीजें करना आसान हो जाएंगी। तो अब हमारी जो स्ट्रेटेजी है, ये कुछ बेसिक चीजें थी जो पेपर के हवाले से आपको स्टार्ट में ही बताना जरूरी थी। अब हमारी जो स्ट्रेटेजी है वो ये है कि हम क्वेश्चन टू क्वेश्चन चलेंगे, ठीक है, और जैसे मैंने आपको स्टार्ट में बताया कि ये हमारी स्ट्रेटेजी होगी, ठीक है, दिस इज आवर स्ट्रेटेजी। अभी हमने इस फर्स्ट सेशन के अंदर पेपर पैटर्न को डिस्कस किया, टाइम डिस्ट्रीब्यूशन और पेपर प्रेजेंटेशन को, जो अभी जो नेक्स्ट सेशन है उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे कॉम्प्रीहेंशन को, और पोएट्री और नॉवेल, यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 एंड 3, जो कि हमारा जो है वो 40 नंबर्स बनते हैं। 28 नंबर्स की आपकी कॉम्प्रीहेंशन है और 12 नंबर की आपका पोएट्री और नॉवेल का क्वेश्चन है। सो 40 नंबर का जो पेपर है दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन द नेक्स्ट सेशन, ठीक है। अभी ये वाला जो सेशन है इसमें वी हैव 3 मिनट्स, इसमें अगर आप जो बातें हमने डिस्कस की हैं इस हवाले से आपका कोई भी क्वेश्चन है तो दैट आई विल टेक, और उसके बाद जैसे ये सेशन खत्म होगा फॉलोइंग द सेम लिंक, इसी लिंक को फॉलो करते हुए यू विल ज्वाइन मी बैक, और उसमें हम फिर जो है वो हमारा सेशन 2 होगा जिसमें हम कॉम्प्रिहेंशन पोएट्री एंड नॉवल को डिस्कस करेंगे। जी, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क एंड देन वी विल बी स्टार्टिंग द सेकेंड सेशन।
Yes, you can simply open your mic and you can talk to me. ये हरीम रिपोर्ट राइटिंग में चॉइस नहीं होती. देर इज नो चॉइस इन रिपोर्ट राइटिंग. हरीम का क्वेश्चन है कि सर रिपोर्ट राइटिंग में चॉइस होती है. सो नो चॉइस इन रिपोर्ट राइटिंग. जी एनी अदर क्वेश्चन? यू कैन आस्क द क्वेश्चंस इन द चैट बॉक्स. यू कैन आस्क द क्वेश्चंस बाय ओपनिंग योर माइक. किसी भी तरह से आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं. नो सर, एवरीथिंग इज क्लियर आई थिंक. ओके बट स्टिल आई विल वेट फॉर 10 टू 15 सेकंड्स. इफ समबडी इज हैविंग एनी क्वेश्चन और एनीथिंग दैट आई विल टेक एंड देन विल स्टार्ट द सेकंड सेशन. All right, so I think everything is clear to everyone. So I'm concluding this session and we'll be back again. You have to simply, the moment this session is concluded, you have to click at the same link again. Or if you are using that user ID and the password, you have to apply that again and you will be back into the class again.